ये देखो बच्चों, ये हमारे पास दो मिनी ट्रैक्टर ट्रॉली के साथ खड़े हुए हैं। और बच्चों ये देखो, पीछे दो मिट्टी के ढेर हैं। अब हम मिट्टी की ट्रॉली में लोडिंग करेंगे बच्चों। चलो बच्चों, अब हम ट्रॉली में मिट्टी की लोडिंग करते हैं। ये देखो बच्चों, हम मिट्टी की लोडिंग कर रहे हैं। ये देखो, अरे देखो बच्चों, इस मिट्टी के अंदर कुछ हमें मिला है। क्या है बच्चों? ये देखो बच्चों, इस मिट्टी के अंदर तो एक व्हाइट कलर का पहिया है बच्चों। ये मिट्टी के अंदर क्या कर रहा है और ये किस चीज का पहिया है? चलो बच्चों, हम इस पहिए को अपनी ट्रॉली में रखेंगे, लेकिन उससे पहले हम मिट्टी की लोडिंग को पूरा कर लेते हैं। ये देखो बच्चों, हम मिट्टी को ट्रॉली में भर रहे हैं। ये देखो बच्चों, हमने पूरा इसको भर लिया है। थोड़ा और भरते हैं बच्चों। ये देखो, और अब हम इस पहिए को इस ट्रॉली में रख लेते हैं। चलो बच्चों, अब हम दूसरे वाली मिट्टी को इस वाली ट्रॉली में लोडिंग करते हैं। ये देखो बच्चों, हम इस वाली ट्रॉली में मिट्टी की लोडिंग कर रहे हैं। अरे देखो देखो बच्चों, इसमें भी कुछ मिला है। अरे ये देखो बच्चों, इस वाली मिट्टी में भी हमें ये व्हाइट कलर का पहिया मिला है। और ये पहिया किस चीज का है? चलो बच्चों, इस पहिए को भी हम इस ट्रॉली में रखेंगे, लेकिन उससे पहले अब हम इस ट्रॉली को मिट्टी से पूरा लोड कर देते हैं। ये देखो बच्चों, हम मिट्टी को ट्रॉली में लोड कर रहे हैं। बच्चों, हमने मिनी ट्रैक्टर की ट्रॉली में मिट्टी की लोडिंग कर दी है और दोनों ट्रॉली में इन पहियों को रख लिया है। चलो अब हम चलते हैं। ये देखो बच्चों, यहाँ पर दो मिट्टी के ढेर हैं, लेकिन बच्चों यहाँ पर दो अलग अलग कलर के पहिए रखे हुए हैं और ये छोटे छोटे पहिए हैं। ये देखो बच्चों, ये तो मिट्टी में बिल्कुल सन गए हैं, लेकिन बच्चों ये किस चीज का ढेर है? अरे देखो बच्चों, इस मिट्टी के ढेर के अंदर तो कुछ है, लेकिन क्या है? चलो हम इस मिट्टी के ढेर को हटाकर देखते हैं। सबसे पहले बच्चों ये देखो, हम ये पहिए हटाकर नीचे रख रहे हैं। क्यों? उसके बाद ही हम इस मिट्टी को हटा पाएंगे। ये देखो बच्चों, हम मिट्टी को हटा रहे हैं। अरे ये देखो बच्चों, ये तो मॉन्स्टर कार निकली। इस मिट्टी में मॉन्स्टर कार को किसने दबा दिया था? ये देखो, ये पूरी मिट्टी के अंदर सन गई है बच्चों। चलो इस वाले ढेर को हटाते हैं। ये देखो बच्चों, अरे इसके अंदर भी मॉन्स्टर कार निकली और ये भी पूरी तरह से सन गई है। ये देखो बच्चों, अरे इसका मतलब ये इतने सारे पहिए इन दोनों मॉन्स्टर कार के हैं। बच्चों, ये मॉन्स्टर कार को और इनके पहियों को हम कैसे साफ करेंगे? अरे ये देखो बच्चों, ये यहाँ पर कितना बड़ा तालाब है। ये देखो, इसके चारों ओर कितनी सारी मिट्टी है और ये कितना गहरा है। चलो बच्चों, एक काम करते हैं, मॉन्स्टर कार को और मॉन्स्टर कार के पहियों को इस तालाब में धोते हैं। चलो बच्चों, इन मॉन्स्टर कार के पहियों को तालाब में डालते हैं। ये देखो बच्चों, ये मॉन्स्टर कार के पहिए कितने साफ हो गए हैं और ये तालाब का पानी कितना गंदा हो गया है। ये देखो बच्चों, हमने मॉन्स्टर कार में इसके पहिए डाल दिए हैं। चलो बच्चों, अब हम मिनी ट्रैक्टर से चलते हैं। ये देखो बच्चों, यहाँ पर एक गहरे गड्ढे में एक बाइक गिर गई है और ये गड्ढा कितना गहरा है। अरे ये देखो बच्चों, इस बाइक के आगे और पीछे के पहिए भी गायब हो गए हैं। हमें इस बाइक को जल्दी से गड्ढे से बाहर निकालना पड़ेगा। ये देखो बच्चों, यहाँ पर ये रेड वाला ट्रक आ गया है और अपनी क्रेन वाली स्टैंड अपने साथ लाया है। अब हम इस क्रेन वाले स्टैंड से इस बाइक को गड्ढे से खींचेंगे।
ये देखो बच्चों, हमने लोहे की जंजीर से इस बाइक में बांध दिया है और अब हम इस ट्रैक से इस बाइक को खींचेंगे। हमने क्रेन द्वारा इस वाली बाइक को बाहर निकाल लिया है, लेकिन बच्चों इस बाइक के पीछे और आगे के पहिए कहाँ हैं? अरे बच्चों, ये जो हमारी मिनी ट्रॉली में पहिए रखे हैं, ये पहिए बाइक के हैं। क्यों? क्योंकि बच्चों बाइक में ऐसे ही पहिए होते हैं। चलो अब हम दोनों मिनी ट्रैक्टर की ट्रॉली से इन पहियों को उतारकर बाइक में लगा देते हैं। ये देखो बच्चों, हमने ग्रीन वाली बाइक में इसके आगे और पीछे के पहिए डाल दिए हैं और पहिए डालने के बाद ये बाइक कितनी प्यारी लग रही है। चलो अब हम ट्रैक्टर ट्रॉली से चलते हैं। अरे ये देखो बच्चों, यहाँ पर तो 4 ऑटो खड़े हुए हैं और ये चारों ऑटो तो मिट्टी से पूरे सन रहे हैं। ये देखो, और ये अलग अलग कलर के हैं। अरे बच्चों, इन ऑटो की ऊपर की छतरी कहाँ गई? अरे देखो देखो बच्चों, इन ऑटो के सामने तो ये 4 बॉक्स लग रहे हैं और चारों बॉक्स में पूरी मिट्टी भरी हुई है। लेकिन ये बॉक्स किस चीज के हैं? चलो सबसे पहले हम इन ऑटो की ऊपर की मिट्टी को साफ करते हैं। ये देखो बच्चों, मैंने चारों ऑटो को बिल्कुल साफ कर दिया है। अब हम इन बॉक्स को खाली कर देखते हैं। ये देखो बच्चों, हमने बॉक्स को खाली कर दिया है। चलो अब हम इनको सीधा करते हैं। अरे ये देखो बच्चों, ये बॉक्स नहीं है, ये तो ऑटो की ऊपर की छतरी है। किसी ने इसको उल्टा करके इसमें मिट्टी भर दी थी ताकि कोई इसको पहचान नहीं सके। चलो बच्चों, अब हम चारों खोलों को ऑटो में लगा देते हैं। ये देखो बच्चों, हमने चारों ऑटो की बॉडी लगा दी है और बॉडी लगाने के बाद ये चारों ऑटो कितने प्यारे लग रहे हैं। चलो अब हम मिनी ट्रैक्टर से चलते हैं। ये देखो बच्चों, यहाँ पर एक कितना बड़ा डंपर पलटा हुआ है बच्चों, और इस डंपर के ऊपर कितनी सारी मिट्टी लग गई है। ये देखो, आधा डंपर तो मिट्टी से पूरा ढका हुआ है। अरे बच्चों, हम एक काम करते हैं, इस डंपर को सबसे पहले हम सीधा करते हैं। ये देखो बच्चों, हम इस डंपर को सीधा कर रहे हैं। ये देखो कितनी मिट्टी झड़ रही है। ये देखो बच्चों, हमने डंपर को सीधा कर दिया है। अरे ये देखो बच्चों, इस डंपर के तो आगे के पहिए गायब हो गए हैं। अरे इस डंपर के आगे के पहिए कौन ले गया बच्चों? बिना पहिए के ये तो यहाँ से जाएगा भी नहीं। अरे बच्चों, हमें इसके पहिए ढूंढने पड़ेंगे। ये देखो बच्चों, इस डंपर के आगे तो कितना बड़ा मिट्टी का ढेर है। इसका मतलब ये डंपर जब इस मिट्टी के ढेर के आगे टकराया होगा तो ये एक साइड गिर गया होगा। लेकिन बच्चों, हमें इसके पहिए ढूंढने पड़ेंगे। कहीं ऐसा तो नहीं है बच्चों, इस मिट्टी के ढेर के अंदर इस डंपर के पहिए को किसी ने छुपा दिया होगा। चलो इस मिट्टी के ढेर को हल्के हल्के हटाते हैं। ये देखो बच्चों, हम हल्के हल्के इसको थोड़ा थोड़ा खोद रहे हैं, हो सकता है पहिए मिल जाएं। ये देखो बच्चों, हाँ, इस मिट्टी के ढेर के अंदर तो हमें पहिए मिल गए हैं। ये देखो, अरे इन पहियों को मिट्टी के अंदर किसने छुपा दिया था? लेकिन बच्चों, ये तो एक ही पहिया है,
दूसरा पहिया भी इसके अंदर होना चाहिए। हाँ बच्चों, ये देखो दूसरा पहिया भी हमें डंपर का इसके अंदर मिल गया है। ये देखो बच्चों, चलो सबसे पहले हम इस मिट्टी के ढेर को थोड़ा हल्का कर देते हैं ताकि यहाँ से डंपर आराम से चला जाए। चलो अब इन पहियों को डंपर में डालते हैं। ये देखो बच्चों, हमने डंपर में आगे के पहिए लगा दिए हैं और पहिए लगाने के बाद ये डंपर कितना प्यारा लग रहा है। चलो बच्चों, अब इस डंपर को यहाँ से निकालते हैं। चलो बच्चों, अब हम मिनी ट्रैक्टर ट्रॉली से चलते हैं।